बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नैन और मैं हूँ भाभी। और आप देख रहे हैं खाने में तड़का विद नैन भाभी। तो आज हमारे किचन में बन रहा है कहवा, जिसके लिए हमने चीज़ें ली हैं। 2 कप हमने जो है पानी लिया है और हमने 3 चम्मच भर के जो है वो गुड़ लिए, गुड़ का पाउडर लिया है। आप चाहें तो साबुत गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये सौंठ लिया है हमने आधा चम्मच। इलायची पाउडर हमने 2 चुटकी ली है। चाय की पत्ती हमने आधा चम्मच ली है। और जो है दालचीनी का पाउडर हमने 2 चुटकी ली है। चलें आइए बनाते हैं। देखिए हमने सबसे पहले पानी चढ़ाया था, पानी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें जो है गुड़ डालेंगे। गुड़ डाल के हम थोड़ा सा पकाएंगे इसको। ये अच्छी तरह पक गया है। अब हम इसमें सौंठ डालेंगे। अब इसमें हम इलायची पाउडर ऐड करेंगे, दालचीनी ऐड करेंगे और चाय की पत्ती ऐड करेंगे। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह पकाएंगे कम से कम 10 मिनट। तैयार है बिल्कुल। अब हम चूल्हा ऑफ कर देंगे इसका और इसको छान के निकाल लेंगे। लेकिन तैयार ही बनाइएगा, इंशाल्लाह आप लोग को ज़रूर पसंद आएगा। और ये सीना जकड़ा हुआ होता है, खांसी होती है, गला ख़राब होता है, उसमें बहुत फ़ायदेमंद है ये। यानी सर्दियों के लिए, ये सर्दियों के लिए सर्दियों की और रेसिपी है। हमारी सास की तबीयत ख़राब है, इसलिए हमने उनके लिए बनाया है वक्त से पहले, सर्दी से पहले। तो ये आप बनाइएगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है इससे। दवाइयों से दूर रहेंगे आप। बिल्कुल। और ये बहुत ज़्यादा सुकून पहुँचाएगा आपको। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज़।